तो हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स। दोस्तों, हमने एक अमेज़ॉन से एक रैम परचेज़ किया था, तो वो अभी अभी मुझे डिलीवर होकर के गया है। तो चलिए इसकी अनपैकिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग तो नहीं कहेंगे इसको, क्योंकि बॉक्स में तो है नहीं, है रैपर में ही है। चलिए इसको ओपन करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये 8 GB की रैम मैंने मंगवाई थी, अमेज़ॉन से परचेज़ करी है। ये आ चुकी है हमारे पास और इसकी कोई रिटर्न पॉलिसी नहीं दी गई है। अमेज़ॉन वालों ने इसमें रिटर्न पॉलिसी नहीं दी हुई है। तो चलिए हम आपको इसको ओपन करके दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मुझे लगता है यहाँ पे मेरा बिल था, ये भी थोड़ा बहुत फट चुका है, पर कोई बात नहीं। बिल तो हमें ऑनलाइन रिसिप्ट के साथ में उसी वेबसाइट पे या फिर अमेज़ॉन के एप्लीकेशन के अंदर से ही निकल जाता है। ये वाला अपना ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है, हम फिर से उसको प्रिंट करके निकाल सकते हैं। चलिए हमारे अंदर जो इसकी पैकिंग है ये निकालते हैं। ओवरऑल अभी तक तो ये मुझे पैकिंग वगैरह जो है इसकी, फ़िलहाल बॉक्स तो न्यू ब्रांड दिख रहा है, इसकी सील भी पैक है। हम इसको ब्लेड से आपको कट करके दिखाएंगे। ये देखिए हैंड एक्सपोर्ट की है और इसकी सील हम काटेंगे। अभी सील पैक है पूरा। देखिए हमने इसको काट लिया है। चलिए हम अपने रैम को निकालते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप, ये हमें रैम एकदम ब्रांड न्यू मिला हुआ है। फिलहाल अच्छी ही कंडीशन में आया, देखने में तो अच्छा ही लग रहा है ओवरऑल, ऊपर का। तो अभी जब इसकी इंस्टॉलेशन मैं करूँगा उसकी मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं आपको इंस्टॉलेशन के वक्त। तो फ्रेंड्स हमने अपने पीसी को बाहर निकाल लिया है। चलिए इसको ओपन करते हैं, उसके बाद इंस्टॉलेशन करेंगे और आपको दिखाएंगे इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। अभी हमने अपना CPU ओपन कर लिया है। तो अब हम यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो 2 स्लॉट आपको दिख रहे हैं, एक ये पहले वाले में हमारा 4 GB का रैम लगा हुआ है और सेकंड वाला भी खाली है हमारा। मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से। ये देखिए सेकंड वाला, एक ये वाला है ये जिसमें बैठा हुआ है, एक सेकंड वाला है जिसमें हम अपनी रैम इंस्टॉल करेंगे। फ्रेंड्स आपको रैम इंस्टॉल करने से पहले सबसे पहले आपको दिख रहा होगा, ये मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको सफ़ेद कलर की ये एक क्लिप टाइप का दिख रही होगी। इसको आपको थोड़ा सा बाहर की तरफ पुश करना है और ठीक वैसे ही आपको इस साइड में भी दिखेगी। इसके बाद आपको करना क्या है, बस आपको यहाँ पे आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक कट बना हुआ है, तो स्लॉट बना हुआ है, वहाँ पे भी एक ऐसे ही कट बना हुआ होगा, वहाँ पे आपको इसको मिला करके इंस्टॉल करना है। चलिए हम इंस्टॉल करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सही से दिख नहीं रहा होगा, लेकिन आप जब इंस्टॉल करेंगे तो आपको प्रॉपर नज़र आएगा अपने पीसी में। यहाँ तारों की वजह से कैमरा सही से रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने अपने केबल वगैरह को फिक्स कर लिया है लगा करके। तो चलिए अब इसको ऑन करके टेस्टिंग की बारी है। तो चलिए अब चेक करते हैं क्या कहते हैं हमारा रैम अपग्रेड हुआ है या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा रैम यहाँ पे टोटल 12 GB दिखा रहा। पहले इसमें 4 GB पड़ा हुआ था और हमने इसमें बाद में डाला था 8 GB, जो कि टोटल 8 + 4 मिला करके 12 GB हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और
इसी तरीके के कंटेंट में इंटरेस्टेड हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बाकी मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।